हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो आज हम पेंट करेंगे एक्सावेटर। तो क्या पेंट करेंगे बच्चों? एक्सावेटर। तो देखते हैं इसको पेंट करने में कौन कौन से कलर यूज होंगे। ऑरेंज कलर, लाइट ग्रीन कलर, ब्लैक कलर, स्काई ब्लू कलर, येलो कलर, बेबी पिंक कलर।